राहुल नाम का एक लड़का एक छोटे से गांव में रहता था। एक दिन वो खेतों में खेल रहा था और मिट्टी खोद रहा था, तभी उसे एक पुराना पीतल का दीपक मिला। राहुल ने जैसे ही दीपक को रगड़ा, उसमें से एक जिन्न निकल आया। जिन्न ने कहा, मैं तुम्हारी 3 इच्छाएं पूरी कर सकता हूं। राहुल ने सोचा और फिर बोला, मेरे गांव में कभी कोई भूखा ना रहे, सब बच्चों को पढ़ने लिखने का मौका मिले, मेरे माता पिता हमेशा खुश और स्वस्थ रहें। जिन्न ने मुस्कुराकर उसकी सभी इच्छाएं पूरी कर दीं। गांव में अन्न भंडार भर गए, हर घर में स्कूल और किताबें पहुंच गईं और उसके माता पिता हंसते खिलखिलाते रहने लगे। उस दिन से गांव के लोग राहुल को जादुई बच्चे के नाम से जानने लगे।